फ्रेंड्स, आज के स्टूडियो में हमारे पास एक एयर ब्लोअर मशीन है और जब इस एयर ब्लोअर मशीन को चलाया जा रहा है तो मशीन हूँ की आवाज़ें कर रही है बट स्टार्ट नहीं हो रही। देखिए, सीरीज़ बल्ब के ज़रिए अभी हम चेक कर रहे हैं तो देखिए मशीन को चलाने पर मशीन हूँ की आवाज़ें कर रही है बट स्टार्ट नहीं हो रही। बट यहाँ पर आप देख सकते हैं बल्ब ग्लो कर रहा है। बल्ब ग्लो कर रहा है, इसका यह मतलब हुआ कि इसकी जो फील्ड वाइंडिंग है, वाइंडिंग एकदम सही है, वाइंडिंग का कोई इशू नहीं है। यदि बल्ब ग्लो नहीं करता तो हम कह सकते थे वाइंडिंग का कोई इशू होगा, बट बल्ब ग्लो कर रहा दैट मीन्स वाइंडिंग का कोई इशू नहीं, कोई इंटरनल फॉल्ट है। चलिए, क्या फॉल्ट हो सकता है समझ लेते हैं। सबसे पहले हमने इसके कार्बन ब्रश देख लेना है। यदि कार्बन ब्रश ख़राब हो गए या डैमेज हो गए या नहीं हो गए तब भी हमारी मशीन स्टार्ट नहीं होगी और हूँ की आवाज़ें करेगी। बट कार्बन ब्रश इसके एकदम ओके हैं। ठीक है, अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए 4 स्क्रू यहाँ पर इस तरह से दिए जाते हैं। चारों ही स्क्रू को हमें ओपन कर लेना है। देखिए, चारों स्क्रू हमने ओपन कर लिया है। अब इसे हम ओपन कर लेते हैं। ये हमारे पास देखिए आर्मेचर है। यहाँ पर देखिए आर्मेचर को ओपन करने के लिए हमें 10 की टामी लगेगी यहाँ पर। तो 10 की टामी की सहायता से यहाँ पर इसे हम इस नट को ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्ले नज़र आ रही है। ठीक है, देखिए काफ़ी ज़्यादा प्ले है। चलिए, सबसे पहले हमने फ़ैन को यहाँ से रिमूव किया और यहाँ पर आर्मेचर में देखिए काफ़ी ज़्यादा प्ले है, इसमें प्ले नहीं होना चाहिए। चलिए, प्ले है तो इसे भी हम ओपन कर लेते हैं और अंदर देखते हैं क्या फॉल्ट है। सबसे पहले यहाँ पे जो 4 स्क्रू दिए गए, इन 4 स्क्रू को हमें ओपन कर लेना है। नॉर्मली यदि आपका सीरीज़ बल्ब वहाँ पर ग्लो नहीं करता तो उसकी फील्ड वाइंडिंग का इशू है, बट सीरीज़ बल्ब ग्लो कर रहा था दैट मीन्स वाइंडिंग एकदम ओके है, वाइंडिंग का कोई इशू नहीं है। अभी यहाँ पर देखिए 4 स्क्रू को हमने निकाल लिया और उसका जो बैरिंग है, देखिए जो आर्मेचर पर यहाँ पर लगता है 629 नंबर का बैरिंग इसमें लगता है। बैरिंग पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। देखिए अंदर भी इसके छर्रे बाहर यहाँ तक आए हैं। सबसे पहले आपको वहाँ से छर्रों को अलग कर लेना है। बेरिंग इसका डैमेज होने के चलते आर्मेचर की शाफ्ट वहाँ पर पकड़ा रही थी। अभी देखिए इसमें जो बेरिंग के कोन होते हैं, कोन यहाँ पर फंस गए हैं। देखिए कोन यहाँ पर निकल नहीं रहे। अब कोन को निकालने, देखिए यहाँ पर काफ़ी टाइट ये फंस चुका है तो इसमें हमें ड्रिल से एक होल करना होगा। यदि इस तरह से आपके भी कोन फंस जाते हैं तो सबसे पहले देखिए ड्रिल की सहायता से हमें एक होल कर लेना है। देखिए यहाँ पर हल्का सा देखिए सेंटर के पास में, ताकि वहाँ पे जो कोन फंसा हुआ है वो निकल सके। तो ड्रिल की सहायता से सबसे पहले हमने इसमें होल कर लेना है। देखिए होल हो चुका है। अभी यहाँ पर देखिए होल होने के चलते अब यहाँ पर कोई नुकीली चीज़ डालकर हमें ठोकना होगी ताकि कोन यहाँ पर बाहर आ सके। देखिए कोन यहाँ पर हमें बाहर कर लेना है। बेरिंग का कोन उसमें फंस गया है जिसके चलते देखिए यहाँ पर ये फंसा हुआ है और नॉर्मल ये नहीं निकलेगा यदि आप नॉर्मल निकालना चाहें तो। देखिए बेरिंग पूरी तरह से यहाँ पर डैमेज हो चुका है और जिसके चलते हमारा आर्मेचर वहाँ पर पकड़ रहा था। सबसे पहले आपको क्या करना है, यदि बेरिंग का नंबर आपको नहीं पता, इसे क्लीन कर बेरिंग का नंबर आप ज़रूर चेक कर लीजिए। 629 नंबर का यह बेरिंग है। तो सेम मॉडल का बेरिंग हमें मार्केट से लेकर आना है। देखिए 629 नंबर का बेरिंग है हमारे पास। चलिए 629 नंबर के बेरिंग को पहले आप देखिए नंबर यहाँ पर वॉच कर लीजिए। अब इस बेरिंग को हमें चेंज कर देना है। यहाँ पर आर्मेचर में काफ़ी ज़्यादा प्ले हो गई थी उस बेरिंग के चलते। एक पिन की सहायता से इसे हमें ठोक कर फिट कर लेना है। देखिए अच्छे से इसे हमें फिट करना है प्रॉपर। देखिए इस तरह से हमारा बेरिंग यहाँ पर फिट हो गया है आर्मेचर में और इसे एकदम फ्री होना चाहिए इस तरह से। अब इस आर्मेचर को हम यहाँ पर फिट कर लेते हैं। नॉर्मली यदि आपकी मशीन हूँ की आवाज़ें कर रही है तो या तो आर्मेचर का कोई इशू होगा, या आर्मेचर कट गया होगा, या बेरिंग का कोई इशू होगा, या कार्बन ब्रश का कोई इशू होगा जिसके चलते आपकी मशीन नहीं चल रही होगी। चलिए अभी हमने बेरिंग चेंज कर दिया है। अभी यहाँ पर जो हमने 4 स्क्रू ओपन किए थे, चारों स्क्रू को उसी तरह से लगा देना है। देखिए चारों स्क्रू को पहले हमें लगा लेना है प्रॉपर, अच्छे से एकदम फिटिंग करना है। कहीं पर भी देखिए अभी आर्मेचर हमारा एकदम फिट है, ज़रा भी इसमें अभी प्ले नहीं है तो प्लेस में नहीं होना चाहिए। चलिए इस तरह से अभी हमने इसे अच्छे से फिट कर लेना है। देखिए चारों ही स्क्रू को हमने टाइट कर लिया है। ब्लोअर हमारा एकदम अच्छे से यहाँ पर टाइट हो चुका है। इसका जो टॉप कवर है उस टॉप कवर को भी हमें लगा देना अच्छे से। पहले आप इसे टाइट कीजिए, लूजिंग नहीं रहे इसका आपको ध्यान रखना है। चलिए यहाँ पर ये फिट हो चुका है। देखिए ज़रा भी इसमें कोई प्ले नहीं है।
अभी यहाँ पर कूलिंग फ़ैन को लगा देना है। देखिए इस तरह से हल्का सा आपको प्रेस करना होगा और इसके ऊपर देखिए इस तरह से हमें नट लगाकर 10 की टामी की सहायता से इसे टाइट कर देना है। जिस तरह से हमने ओपन किया था उसी तरह से इसे फिट करना है। देखिए कूलिंग फैन इसका लग चुका। इस एयर ब्लोअर का जो मेन इशू था वो बेरिंग फंसने के चलते बेरिंग उसमें अटक गया था, जिसके चलते हमारी मशीन हूँ की आवाज़ें कर रही थी बट घूम नहीं रही थी। नॉर्मली 3 रीज़न होता है, या तो आपका कार्बन ब्रश डैमेज होगा तब भी आपका ब्लोअर नहीं चलेगा, या बेरिंग का कोई इशू होगा तब भी नहीं चलेगा, या आर्मेचर कट गया होगा तब भी आपका एयर ब्लोअर हूँ की आवाज़ें करेगा। आई होप आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो। चलिए अभी हम यहाँ पर जो 4 स्क्रू हमने इसके टॉप कवर के लिए रिमूव किया था उन 4 स्क्रू को पहले लगा लेना है। देखिए अभी हम इस एयर ब्लोअर को चलाकर भी देखेंगे कि किस तरह से रन कर रहा है। देखिए जो कार्बन ब्रश हमने रिमूव किए उन कार्बन ब्रश को पहले लगा लेना है। देखिए इस तरह से, और यदि कार्बन ब्रश आपके डैमेज हो तो उसे आप रिप्लेस कर दीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए देखिए इस तरह से हमारे कार्बन ब्रश भी हमने लगा लेना है। अब हम इस ब्लोअर मशीन को रन कर भी देख लेते हैं। पहले सीरीज़ में हम चलाएंगे। देखिए इस तरह से, देखिए बल्ब भी ग्लो कर रहा है, कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है। पैरेलल कनेक्शन में देख लेते हैं। देखिए एयर ब्लोअर हमारा एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। सो आई होप आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर है। यदि आपका भी एयर ब्लोअर इस तरह से हूँ की आवाज़ें कर रहा है उसे किस तरह से रिपेयर किया जाएगा। आई होप आपको यहाँ कॉन्सेप्ट क्लियर है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। कोई डाउट हो तो कमेंट से मैं ज़रूर पूछे, और कोई स्पेशल टॉपिक जिसके ऊपर आप वीडियो चाहते हैं कमेंट से मैं ज़रूर बताइए। हम पूरी कोशिश करें उस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बना सकें। सो आज के लिए इतना ही।